विशाल खबर चैनल के सभी दर्शकों को अनिल अयान का नमस्कार। 2022 अब हमारे बीच से जा चुका है और 2023 की आज की यह सुबह हम सबका अभिवादन कर रही है। तो दर्शकों, आप सभी को 2023 नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये नया साल आपके जीवन में खुशियां लेकर के आए, आप सब सफलताओं को आगे बढ़ कर के ग्रहण करें और आप सबका जीवन में ईश्वर खूब सारे आशीर्वाद प्रदान करे। यही शुभकामनाएं विशाल खबर आप सबको दे रहा है। हमारी एक परंपरा रही है कि जब भी कोई उत्सव हमारे आसपास होता है तो हम उसको कविता के उत्सव के रूप में सजाने का काम करते हैं। और पिछले कई एपिसोड्स में आपने देखा कि विशाल खबर चैनल के माध्यम से साहित्यकारों, कवियों, शायरों ने भी उस उत्सव को कविता के रंग से रंगने का प्रयास किया। इन कविताओं के रंगों के साथ वो उत्सव अपने इंद्रधनुषीय रंग के साथ दर्शकों के बीच में आता है और दर्शकों को अपनी ओर आकर्षित करता है, आह्लादित करता है। इसी परंपरा को आगे बढ़ाने के साथ साथ इस बार भी विशाल खबर चैनल की तरफ से इस 2023 की नई सुबह के अवसर पर हम एक कवि सम्मेलन आयोजित कर रहे हैं। आज भी हमारे इस कवि सम्मेलन में दो युवा चेहरे आप सबके सामने होंगे जो कविताओं, गीतों, गज़लों के माध्यम से अपने भावों को दर्शकों और श्रोताओं के सामने रखते हैं। 2022 भले ही चला गया हो, लेकिन वो अपनी खट्टी मीठी यादें हम सबके बीच छोड़ गया है। तो इन चार पंक्तियों के साथ इस कवि सम्मेलन को आगे बढ़ाता हूँ कि नए साल की नई सुबह करती है आह्वान, नए साल की नई सुबह करती है आह्वान। नए साल में देश हमारा, नए साल में देश हमारा और बने महान। नए साल में देश हमारा और बने महान। और विश्व धरा पर गुंजायमान हो, विश्व धरा पर गुंजायमान हो भारत भू का गान। विश्व धरा पर गुंजायमान हो भारत भू का मान। और विश्व पटल पर अंकित होगा, यही हमारी कोशिश है कि हमारा देश विश्व पटल पर विश्व वैभव में अंकित हो, स्वर्णाक्षरों में लिखा जाए उसके इतिहास। तो इसी आशाओं के साथ कि विश्व पटल पर अंकित होगा भारत का गौरव गान। विश्व पटल पर अंकित होगा भारत का गौरव गान। इन्हीं आशाओं, उम्मीदों के साथ ये नया साल 2023 हम सबके जीवन में आया है और हम सब देशवासियों का यही सपना है कि हमारा भारत देश विश्व पटल पर स्वरक्षणों में अपनी सफलता की जो कहानी है वो अंकित करे। आज हमारे इस कवि सम्मेलन में जिन दो युवा रचनाकारों को हम सुनेंगे, उसमें से नागौद आंचलिक क्षेत्र सुरदहा गांव से हमारे बीच में आए हैं पुनीत तिवारी, जो बहुत अच्छे गीत लिखते हैं, बहुत अच्छी कविताओं से, भावों से वो रसाबोर करेंगे और उनके गीत निश्चित है आप सबके मन को अंतस तक छूने का प्रयास करेंगे। तो उनकी वानगी के रूप में मैं ये चार पंक्तियाँ रखता हूँ और हम आनंद लेते हैं पुनीत तिवारी के गीत का कि खुशियाँ मिले हजार इस नए साल में, खुशियाँ मिले हजार इस नए साल में। दिलों में बढ़े प्यार इस नए साल में, खुशियाँ मिले हजार इस नए साल में। दिलों में बढ़े प्यार इस नए साल में। और मन में रहे न क्लेश, मन में रहे न क्लेश, ना कोई नफरत, मन में रहे न क्लेश, ना कोई नफरत। सुखी बने संसार इस नए साल में, सुखी बने संसार इस नए साल में।
तो ऐसी ही कुछ भावनाओं के साथ, ऐसी ही कुछ प्रार्थनाओं के साथ आप सबके सामने हाजिर हैं पुनीत तिवारी। वो आए और आप सबको अपने गीतों से सरसाबोर करें, आप उनके गीतों का आनंद उठाएं। नमस्कार, मैं पुनीत तिवारी धन्यवाद करना चाहूँगा विशाल न्यूज़ का, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं इस मंच पर आकर आप लोगों के समक्ष अपनी कुछ बातें, अपनी कुछ कविताएं आप लोगों तक पहुँचाने जा रहा हूँ। मैं सुरदहा से आता हूँ। सुरदहा मझगवां कहलाता है मेरा गांव, जिला सतना, मध्य प्रदेश। और प्रस्तुत है आप लोगों के सामने एक आह्वान, एक युवाओं के प्रति एक कैसी सोच होनी चाहिए, उस चीज़ को लेकर मैं आप लोगों के सामने एक कविता रखने जा रहा हूँ। और कविता इस प्रकार से है कि विचलित मत होना समय अंधकारों का, विचलित मत होना समय अंधकारों का, है विकट दृश्य फैले भ्रष्टाचारों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का, है विकट दृश्य फैले भ्रष्टाचारों का, ना बनो भ्रमर होकर विरक्त भोगो सुख अंगारों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। हो अरुण स्वयं इस नभ में, संसृत जलनिधि के सौरभ में, अविश्रांत रहोगे तुम क्षीर ज्वारों में, करते रहना संहार अहंकारों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। फैला है दंश शहर में जिन व्यालों का, दो कुचल शीश रिश्वत के मत वालों का, ना झुको न झुकने दो सरलाचारों का। तुम हो अनंत भय तुम्हें नहीं कालों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। सुकुमार नहीं तुम की फूलों की सेज सजाऊं, शिशु जैसे भी अब नहीं कि तुमको मैं समझाऊं। हो युवा सृजन के फूल खिलाओ अंगारों में, महसूस करो तुम कष्ट प्रलय आने का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। है जूती जो पैरों की सर पर क्यों ढोते हो, है जूती जो पैरों की सर पर क्यों ढोते हो, तुम मालिक हो इसके और चरणों में सोते हो। कुछ गद्दारों को चुन करके फिर चिल्लाते हो, कुछ गद्दारों को चुन करके फिर चिल्लाते हो। क्या यही युवा है करता जो निर्माण सृष्टिहारों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। तुम हो समर्थ बस धीर बनो, क्यों बहके हो गंभीर बनो, ना द्वेष रखो तुम आपस में, बस साथ चलो और वीर बनो। तुम धर्म नहीं कोई बस एक मानव हो तुम धर्म नहीं कोई बस एक मानव हो तुम, संसर्ग करोगे तो सुर या फिर दानव हो तुम। अब छोड़ो भी लड़ना निज हित निज परिवारों का, अब छोड़ो भी लड़ना निज हित निज परिवारों का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। कुछ चूहे कतर रहे हैं आंचल माँ का देखो, कुछ चूहे कुतर रहे हैं आंचल माँ का देखो। तुम कर दो नष्ट इन गद्दारों को रोड पिठों को, कर सकते हो तो दूर करो ये तिमिर वासनाओं का, कर सकते हो तो दूर करो ये तिमिर वासनाओं का। विचलित मत होना समय अंधकारों का। ये मेरा आह्वान है उन समस्त युवाओं के लिए जो यहाँ वहाँ और जिनकी विचारधारा बहुत आजकल भटकी हुई सी प्रतीत हो रही है मुझे। मेरी अगली कविता चूँकि 9 वर्ष का कार्यक्रम है, 9 वर्ष के शुभ आगमन पर मुझे आमंत्रित किया गया है, तो मेरा अगला जो एक गीत है वो अभिनंदन गीत है जो मैं प्रस्तुत करना चाहूँगा आप लोगों के सामने, जो इस प्रकार से है कि अभिनंदन है 9 वर्ष पधारो वंदन है। अभिनंदन है 9 वर्ष पधारो वंदन है, अंधकार को दूर करो तुम दूर करो यह क्रंदन है। अभिनंदन है। जैसा कि अभी कोरोना का क्रंदन चारों तरफ देखने को मिल रहा है, तो उसके लिए कि अंधकार को दूर करो तुम दूर करो यह क्रंदन है। अभिनंदन है। अब कवि किन किन माध्यमों से किन किन चीज़ों का अभिनंदन करता है उसे इस कविता में परिलक्षित किया गया कि अभिनंदन नए नवलय नवक्रम का, अभिनंदन तेज पराक्रम का, अभिनंदन वीर सपूतों का, नवशील तुम्हारा वंदन है। अभिनंदन है। अभिनंदन सत्य अहिंसा का, अभिनंदन त्याग तपस्या का, अभिनंदन पवन तुम्हारा भी जलती मसाल को वंदन है। अभिनंदन है। अभिनंदन नव स्वर नव कवि का, अभिनंदन नव तरु नव छवि का, अभिनंदन नव राग तुम्हारा भी नव स्वदेश को वंदन है। अभिनंदन है। अभिनंदन मधुर अतीतों का, अभिनंदन मधुर अतीतों का,
अभिनंदन बिसरे गीतों का, अभिनंदन नवकली तुम्हारा भी, और नए पुष्प का वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन नए कुमारों का, अभिनंदन इन सुकुमारों का, अभिनंदन इन कन्याओं का, बूढ़े बाबा को वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन नव आशाओं का, अभिनंदन दसों दिशाओं का, अभिनंदन कठिन परिश्रम का, और नव विकास को वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन नव लतिकाओं का, अभिनंदन वेद ऋचाओं का, अभिनंदन ज्ञान की बातों का, और नव उन्नति को वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन नए विचारों का, अभिवंदन शांति सहारों का, अभिवंदन विशाल दिल वालों का, नवदीप तुम्हारा वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन नए जवानों का, अभिनंदन नए किसानों का, अभिनंदन बढ़ते गांवों का, बढ़ती महिला को वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। अभिनंदन उगते सूरज का, अभिनंदन मेरे गुरुवर का, अभिनंदन शिष्य तुम्हारा भी, और नव पुस्तक को वंदन है, अभिनंदन है, अभिनंदन है। धन्यवाद। निश्चित है पुनीत तिवारी की कविताएं, गीत आपको पसंद आए होंगे। और इस कवि सम्मेलन में हमारे दूसरे कवि, दूसरे शायर, वो युवा शायर हैं, बहुत अच्छी गज़लें लिखते हैं, और उनके जो गज़लें पढ़ने का अंदाज है वो उनको सतना की धरती से उठा करके देश तक ले जाने का काम करता है। वो सतना का नाम पूरे देश में रोशन कर रहे हैं। हमारे बीच में युवा शायर कुणाल बड़कड़े हैं, लेकिन आपके अंदर जो रचनात्मकता है वो कहीं ना कहीं पर आपको साहित्य में ऊंचाइयां प्रदान करती हैं। तो आइए सुनते हैं कुणाल बड़कड़े की शेरो शायरी। उनके सम्मान में ये 4 पंक्तियां रखना चाहता हूँ कि चेहरों में मुस्कुराहटों को लाना ज़रूरी है, चेहरों में मुस्कुराहटों को लाना ज़रूरी है, ज़िंदगी में गम है तो इसको गाना ज़रूरी है, ज़िंदगी में अगर गम है तो इसको गाना ज़रूरी है। और कहते हैं बांटने से बढ़ती है खुशियाँ, कहते हैं बांटने से बढ़ती है खुशियाँ, खुशियाँ नए साल में मनाना ज़रूरी है, खुशियाँ नए साल में मनाना ज़रूरी है। तो आइए दोस्तों आनंद लेते हैं कुणाल बड़कड़े की शेरो शायरी और गज़लों का। नमस्कार, मेरा नाम कुणाल बड़कड़े है। मेरी कुछ गज़लें पेश करता हूँ। चमन में कांटों की गुल को चुभन सुलाती है, चमन में कांटों की गुल को चुभन सुलाती है, हमें ये रात नहीं अब थकन सुलाती है। चमन में कांटों की गुल को चुभन सुलाती है, हमें ये रात नहीं अब थकन सुलाती है। हमारी रूह भटकती है रात भर बाहर, ये नींद सिर्फ हमारा बदन सुलाती है। हमारी रूह भटकती है रात भर बाहर, ये नींद सिर्फ हमारा बदन सुलाती है। कभी कभी तो अंधेरा हुआ सो जाते हैं, कभी सुबह की पहली किरण सुलाती है। किसी के हिज्र में कैदी कई बरस रहे हम, किसी के हिज्र में कैदी कई बरस रहे हम, हमें तो बेड़ियों की बस खनन सुलाती है। लगे रहो कि ज़रा भी कहीं ना आँख लगे, लगे रहो कि ज़रा भी कहीं ना आँख लगे, लगे ही रहने की हमको लगन सुलाती है। एक गज़ल और कि कई कबूल एक उसकी नहीं से निकलेंगे, कई कबूल एक उसकी नहीं से निकलेंगे, कुछ आसमान तो यारों ज़मीं से निकलेंगे। कई कबूल एक उसकी नहीं से निकलेंगे, कुछ आसमान तो यारों ज़मीं से निकलेंगे। तुम्हारा हाथ मेरा हाथ जब पकड़ लेगा, किसी के हाथ मेरी आस्तीन से निकलेंगे। तुम्हारा हाथ मेरा हाथ जब पकड़ लेगा, किसी के हाथ मेरी आस्तीन से निकलेंगे। मैं बेवफाओं को बेकार में ही जाने दिया, मैं बेवफाओं को बेकार में ही जाने दिया,
नहीं पता था गम इतने हंसी से निकलेंगे। एक दूसरी गज़ल के और शेर हैं कि तुम्हें पसंद है मुझको कभी पसंद नहीं, तुम्हें पसंद है मुझको कभी पसंद नहीं, तुम्हारी आँखों में मुझको नमी पसंद नहीं। तुम्हें पसंद है मुझको कभी पसंद नहीं, तुम्हारी आँखों में मुझको नमी पसंद नहीं। अमीरी मुफलिसों के दिल की है पसंद मुझे, अमीरी मुफलिसों के दिल की है पसंद मुझे, अमीरों के दिलों की मुफलिसी पसंद नहीं। जिसे मैं हाँ कहूँ हो सकता है पसंद ना हो, जिसे मैं हाँ कहूँ हो सकता है पसंद ना हो, जिसे कहूँ नहीं वो वाकई पसंद नहीं, जिसे कहूँ नहीं वो वाकई पसंद नहीं। एक गज़ल के और कुछ शेर हैं कि वो अपना हाल मुझे हंस के जब बताती थी, वो अपना हाल मुझे हंस के जब बताती थी, यकीन तब आता जब आँख उसकी मुस्कुराती थी। वो अपना हाल मुझे हंस के जब बताती थी, यकीन तब आता जब आँख उसकी मुस्कुराती थी। परिंदे शोर मचाते हवा भी गाती थी, वो अपनी जुल्फ़ों को चेहरे से जब हटाती थी। उसे अज़ीज़ हूँ सबसे इसीलिए तो वो, उसे अज़ीज़ हूँ सबसे इसीलिए तो वो, मेरे अलावा किसी को नहीं सताती थी। कुणाल सच में नहीं, कुणाल सच में नहीं तो ख्याल में ही सही, वो मुझको मिलते ही कस के गले लगाती थी। ये खुशनसीबी का एहसास पहली बार हुआ, वो टूटा फूटा सही मुझ पे लिख के लाती थी। कभी भी उसको मैं ताव नहीं दिलाता था, कभी भी उसको मैं ताव नहीं दिलाता था, वो कुछ भी कहती नहीं सिर्फ कर दिखाती थी। और एक गज़ल के और कुछ शेर हैं, देखिए कि होके दिल बेकरार टूटता है, होके दिल बेकरार टूटता है, शौक़ से खाकसार टूटता है। बढ़ती जाती है टूटने की तलब, मेरा दिल जितनी बार टूटता है। बढ़ती जाती है टूटने की तलब, मेरा दिल जितनी बार टूटता है। गलती से कोई वफ़ा कर दे, लोगों से एतबार टूटता है। एक गज़ल है, सुनिएगा शेर की दिल के एहसासों में भी जान तो हो सकती है, दिल के एहसासों में भी जान तो हो सकती है, घर बनाए गज़ल इंसान तो हो सकती है। दिल के एहसासों में भी जान तो हो सकती है, घर बनाए गज़ल इंसान तो हो सकती है। ये लड़ाई है मोहब्बत की जो नफ़रत से यहाँ, ये लड़ाई है मोहब्बत की जो नफ़रत से यहाँ, एक कलम जंग का सामान तो हो सकती है। उंगलियां मेरी मुसलसल जहाँ चलती जाएं, उंगलियां मेरी मुसलसल जहाँ चलती जाएं, तेरी ये जुल्फ़ वो मैदान तो हो सकती है। ना हो आबाद मगर हुस्न बढ़ाने के लिए, शहरे दिल की गली वीरान तो हो सकती है। और एक आखिरी गज़ल उसके साथ, एक आखिरी गज़ल, आँखों में नींद नींद में सपना नहीं रहा, आँखों में नींद नींद में सपना नहीं रहा, वो अब किसी भी दुनिया में मेरा नहीं रहा। जो शख्स तेरे जाने पे मर जाने वाला था, वो तेरे रहते रहते भी जिंदा नहीं रहा। पागल थे हम जो लौट के वापस भी आ गए, पर इंतज़ार में कोई बैठा नहीं रहा। साया भी मेरा रोशनी के चलते साथ है, अब तो मुझे किसी पे भरोसा नहीं रहा। सब दिन के ख़त्म होने से दुख में हैं और मैं, सब दिन के ख़त्म होने से दुख में हैं और मैं,
खुश हूँ दिया जला तो अंधेरा नहीं रहा, आंखों में नींद नींद में सपना नहीं रहा, वो अब किसी भी दुनिया में मेरा नहीं रहा। बहुत शुक्रिया आप सभी का। विशाल खबर चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को शेयर करिए और बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। धन्यवाद। तो दर्शकों, निश्चित है कि आपको कुणाल बरकड़े की शेरो शायरी और गज़लें पसंद आई होंगी और इस कवि गोष्ठी को हम यहीं पर अल्प विराम देते हैं, समाहार करते हैं और बहुत सारी उम्मीदों और नई आशाओं के साथ ये उम्मीद करते हैं कि आपका जीवन इस नए साल में खूब सफलता प्राप्त करे, ईश्वर आपके जीवन में कोई भी दुख ना दे और जिस काम को आप करें उसमें 100% सफलता हासिल करें। कवि गोष्ठी को यहीं पर हम अंतिम दौर की ओर ले चलते हैं और आप सबकी सुख समृद्धि और आप सबकी स्वस्थ जीवन की कामनाओं के साथ हम इन पंक्तियों के साथ इस कवि सम्मेलन को समाहार देते हैं कि छोटा सा शहर है, छोटा सा शहर है, मिलते रहेंगे हम। छोटा सा शहर है, मिलते रहेंगे हम, एक दूसरे के जख्म सिलते रहेंगे हम, एक दूसरे के जख्म सिलते रहेंगे हम और पीढ़ियाँ भी चलेंगी नक्शे कदम हमारे, पीढ़ियाँ भी चलेंगी नक्शे कदम हमारे, रास्ते दिखाने को चलते रहेंगे हम, रास्ते दिखाने को चलते रहेंगे हम और पाया है किसी को तो खोना भी पड़ेगा, पाया है किसी को तो खोना भी पड़ेगा, वरदान बन यहाँ पर फलते रहेंगे हम, वरदान बन यहाँ पर फलते रहेंगे हम। ईश्वर का वरदान हम सब के जीवन में बना रहे, फलित हो और हम सब अपने जीवन में सुखमय बने रहें। इन्हीं आशाओं और उम्मीदों के साथ आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं, नव वर्ष का बहुत बहुत स्वागतम। आइए हम सब मिल करके नव वर्ष का स्वागत करें। विशाल खबर चैनल के सभी दर्शकों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी न्यू ईयर।